हेलो गाइस, ये मैं आज आपको दिखाता हूँ सीमेंट वाटर टैंक कैसे फिट करते हैं। ये देखिए हमारा सीमेंट का टैंक है। ये देखिए हमारा 100 इंची का नप्पल लगा हुआ है। देखिए 1.25 जी एल्बो, 1.25 भरा सिमटी, 1.25 इंची का बाल 1.25 इंची की यूनियन, 1.25 इंची का यूनियन देख सकते हैं, थोड़ा लीक कर रहा था, इसको टाइट कर लीजिएगा। 1.25 इंची 40 पाइप, 1.25 इंची टी। ये देखिए हमारा एक 2 लाइन उतरी है, एक हमारा इनलेट है, एक आउटलेट है कि आप देख सकते हैं। देखिए हमारा कोल्ड वाटर जो कि इनलेट है, तो आप देख सकते हैं। ये देखिए हमारा फ्रेश वाटर है, देख सकते हैं इसमें प्रेशर काफ़ी अच्छा है क्योंकि ये हमारा समरसेबल की टोटी है। ये आप देख सकते हैं हमारी 2 लाइनें हैं। एक देखिए हमारी एयर की पाइप खड़ी हुई है और ये देखिए दूसरा जो हमारा टैंक में गया है, ये हमारा समरसेबल की पाइप है जो आप देख सकते हैं। ये देखिए चारों तरफ से सीमेंट से बना हुआ है। और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।